तो दोस्तों जानते हैं कि दूसरा अंडा आया है या नहीं। तो दोस्तों लकड़ी की सहायता से हम दूसरा अंडा देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों ये देखिए 2 अंडे इसमें हैं क्योंकि एक अंडा इसने और दे दिया है। और दोस्तों मैं लकड़ी की सहायता से क्यों इसे अलग हटा रहा हूँ, क्योंकि मैंने इसमें हाथ डाला था तो एकदम मेरे पे अटैक करती है। दोस्तों ये अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि ये खाना भी नहीं खाती और अपने बच्चों के पास ही बैठी रहती है, अंडों के पास। और दोस्तों मेल इसको फीड कराता है। और दोस्तों ये कितने अंडे और देगी इसे कमेंट में मुझे बताइए। बाय बाय दोस्तों।